हेलो फ्रेंड्स। आज जिस विषय में हम बात करने वाले हैं वो बीमारी है ड्राई कफ यानी सूखी खांसी। सूखी खांसी एक बहुत ही गंभीर रोग है। ये अक्सर जैसे आजकल सर्दी का मौसम है, ठंड लगकर प्राय बच्चों में और बड़ों में, बुजुर्गों में ये शिकायत अक्सर देखने में आती है। होम्योपैथिक में खांसी को ठीक करना एक बहुत ही आसान कार्य है, क्योंकि इसके लक्षण ज़रा सी देर में बदलते रहते हैं। तो इसमें सिम्टम्स के अनुसार मेडिसिन दी जाती है। जैसे जैसे पेशेंट के सिम्टम्स चेंज होते रहते हैं, इसी तरीके से मेडिसिन देने से रोगी बिल्कुल ठीक हो जाता है। मरीज बहुत दुखी हो जाता है, प्राय यह समझ नहीं आता कि खांसी गले के किस भाग से उसको खांसी उठ रही है। और यदि रोगी एक छोटा बच्चा हो तो और भी परेशानी हो जाती है, क्योंकि छोटा बच्चा अपनी दिक्कत बता नहीं सकता। वे सिम्टम्स सिर्फ डॉक्टर समझ सकते हैं। जो डॉक्टर बच्चे के सिम्टम्स समझ कर दवाई दे देंगे तो बच्चा एक डोज से ही आराम होना बच्चे को शुरू हो जाता है, क्योंकि यह वो बता नहीं सकता कि उसको खांसी गले के किस हिस्से से हो रही है, गले से है, श्वास नली से है, लंग्स से है। तो डॉक्टर को खुद ही जज करना पड़ता है कि पेशेंट को कौन सी दवाई देनी चाहिए। इसलिए खांसी को समझने के लिए यह आवश्यक हो जाता है कि मुख से फेफड़े तक जो श्वास प्रणाली है उसके भिन्न भिन्न भाग होते हैं, यानी कई भागों में बटी होती है। जैसे श्वास नली का सबसे पहला मुख और तालू के बीच का जो हिस्सा होता है, ये इसे गलकोष कहते हैं। गलकोष अर्थात इसे अंग्रेजी में फेरिक्स कहते हैं। इसमें ऐसे लगता है पेशेंट को जैसे कोई बाल चिपका हुआ हो गले में, और बहुत ज़्यादा खांसी उठती रहती है। जितना पेशेंट खांसता है इतनी ही ज़्यादा खांसी बढ़ती चली जाती है। फेरिक्स के बाद श्वास प्रणाली शुरू होती है, जो फेफड़ों में जाकर समाप्त होती है। यह प्रणाली का वह हिस्सा है जो स्वर यंत्र कहलाता है। इसे अंग्रेजी में लैरिक्स कहते हैं, यानी गले के स्वर यंत्र का जो हिस्सा है। गले के स्वर यंत्र के बाद में जो स्वर यंत्र है हमारा, वो तालू से अगला हिस्सा हमारे गले का स्वर यंत्र कहलाता है। वो उस आगे चलकर वो भी दो भागों में बढ़ जाता है। श्वास नली, श्वास प्रणाली, ये दो भागों में बढ़ जाती है। इसे जहाँ ये दो भागों में बढ़ती है उसे दोनों साइड के फेफड़ों में जाती है, लंग्स में जाती है, उसे ट्रिकिया कहते हैं। यह ट्रिकिया भी आगे चलकर दो भागों में बढ़ जाती है। जिन दो भागों में यह बढ़ती है उसे ब्रोंको कहते हैं, यानी वहाँ से हमें ब्रोंकाइटिस की शिकायत होती है। यानी फेफड़े हमारे जब सिकुड़ने शुरू हो जाते हैं, श्वास नली में सूजन बन जाती है, उस समय ब्रोंकाइटिस की शिकायत हो जाती है। ये ब्रोंको जो फेफड़ों में जाकर हम जो ऑक्सीजन लेते हैं, हम ऑक्सीजन सांस के द्वारा लेते हैं, ये पूरी तरह से नहीं मिल पाती और हमारे फेफड़े सिकुड़ने लगते हैं। जैसे जैसे फेफड़े सिकुड़ने लगते हैं, ऐसे ऐसे हमारे लंग्स से बहुत ही तेज और सीटी बजने जैसी आवाज़ की खांसी होनी शुरू हो जाती है। ऐसी स्थिति में क्या मेडिसिन देनी चाहिए वो मैं आज आपको बताता हूँ। फ्रेंड्स, जैसे बच्चा है, बच्चे को जिस समय ड्राई कफ होता है, सूखी खांसी होती है, और ठंड लगने की वजह से होती है, और जिस समय खांसी होती है तो बच्चे को चेस्ट में भी बहुत ज़्यादा पेन होता है। रोगी जो बच्चा होता है उसकी कोई बात सिर्फ डॉक्टर ही समझ पाते हैं, या जो बच्चे की सबसे नज़दीकी होती है उसकी माँ होती है, वो समझ सकती है कि बच्चे को पेट में दर्द है, चेस्ट में दर्द है। जब के पास एक्सपर्ट डॉक्टर के पास आप बच्चे को लेकर जाते हैं तो डॉक्टर बच्चे का के सिम्टम देखेगा तो उसकी समझ में तुरंत आ जाता है कि बच्चे को चेस्ट में पेन है। तुरंत ब्रायोन या मेडिसिन देने से बच्चे को पहली डोज से ही आराम आना शुरू हो जाता है। भले ही आपने कितनी भी एलोपैथिक के इंजेक्शन वगैरह कुछ भी आपने लगवाए हों, लेकिन होम्योपैथी की एक ऐसी पैथी है जिसमें जब रोगी के सिम्टम्स के अनुसार मेडिसिन दी जाती है तो पेशेंट को पहली खुराक से ही आराम आना शुरू हो जाता है।
इसमें सबसे बेस्ट मेडिसिन है बच्चे को सिम्टम्स इसके मेन जो ब्रायोनिया के होते हैं उसमें सबसे ज़्यादा ड्राई होती है हर चीज़। पेशेंट का मुंह ड्राई होता है, यानी मुंह सूखता है। खांसी बहुत ज़्यादा होती है, वो भी ड्राई कफ होता है। सांस लेने में दिक्कत होती है, गला सूखने लगता है। फेफड़े भी सिकुड़ने लगते हैं। फेफड़े जब सिकुड़ने लगते हैं तो पूरी तरह से सांस नहीं ले पाता और पेशेंट को सांस लेने में परेशानी होने के साथ साथ खांसी होनी शुरू हो जाती है। ब्रायोनिया मेडिसिन देने से पेशेंट का जो लंग्स में बलगम चिपक चुका होता है, जो खांसने से खंकारने से किसी भी तरीके से बाहर नहीं निकलता। ब्रायोनिया मेडिसिन यदि बच्चा है तो एक बूंद दवाई 30 पोटेंसी की, 6 पोटेंसी मिल जाए तो और भी अच्छा है। अदरवाइज 30 पोटेंसी की एक बूंद दवाई 1 चम्मच गुनगुने पानी में डाल कर दें तो बच्चे की चेस्ट का पेन भी ख़त्म हो जाता है और बच्चे को जो खांसी बार बार उठती है उसमें भी उसको रिलैक्स मिल जाता है। बच्चा जैसे बड़े हैं, बड़े खांसकर बलगम को बाहर निकाल देते हैं, थूक देते हैं, लेकिन बच्चा ये नहीं जानता कि उसको ये बलगम थूकना है। बच्चे को जब ब्रायोनिया आप कंटिन्यू देते रहेंगे तो ब्रायोनिया देने से बच्चे के मल द्वारा सारा बलगम निकल जाता है। फ्रेंड्स, इसके पेशेंट का ब्रायोनिया के पेशेंट की ये एक और खासियत होती है कि इसके पेशेंट को कॉन्स्टिपेशन भी बहुत ज़्यादा होता है, यानी हर जगह शरीर के हर पार्ट्स में इसको खुश्की नज़र आती है। गले में खुश्की रहेगी, प्यास बहुत ज़्यादा लगेगी, लंग्स में खुश्की रहेगी तो लंग्स में बलगम चिपका होगा, वो निकलना मुश्किल हो जाता है। इसी तरह से इसके पेट में भी खुश्की होने के कारण इसको कॉन्स्टिपेशन की बहुत ज़्यादा शिकायत होती है। आगे सेकंड मेडिसिन जो इसमें दी जाती है उसके सिम्टम्स मैं आपको बताता हूँ कि जैसे ही कई बार पेशेंट खांसता है, बड़ा हो, बच्चा हो, कोई भी हो, खांसते-खांसते जब काफ़ी समय से उसको खांसी आ रही होती है, तो उसको बलगम बहुत कम मात्रा में निकलता है, जो निकलता है वो येलो होता है और उसके साथ ही कुछ ब्लड के छींटे तक आने शुरू हो जाते हैं। ऐसे पेशेंट को ब्रायोनिया के साथ में फास्फोरस 30 पोटेंसी में यदि अल्टरनेटली देते रहें तो बलगम के साथ जो ब्लड आना शुरू होता है, कई बार वो बहुत ज़ोर लगाने से लंग्स में कई बार जख्म हो जाते हैं, जिसके कारण ब्लड आना शुरू हो जाता है। ब्रायोनिया और फास्फोरस अल्टरनेटली दें, आप 2-2 घंटे बाद देनी शुरू करें, तो आप देखेंगे कि बलगम में ब्लड आना भी बंद हो जाता है और बलगम बिल्कुल साफ़ हो जाता है। तो ये थी आज की हमारी बहुत ही शानदार मेडिसिन ड्राई कफ के लिए जिनको सूखी खांसी की शिकायत होती है। थैंक यू फ्रेंड, बी हैप्पी एंड बी हेल्थी।